यस डियर, रेशनल नंबर्स ऑन द नंबर लाइन, ये चीज आज हम लोग अभी पढ़ेंगे। हाउ कैन बी रिप्रेजेंट द रेशनल नंबर ऑन द नंबर लाइन। सो हियर इज द फर्स्ट क्वेश्चन, रिप्रेजेंट दीज नंबर्स ऑन द नंबर लाइन दैट इज 7/4। फर्स्ट 7/4, क्वेश्चन नंबर वन एंड पार्ट फर्स्ट इज 7/4. So dear, first of all, what to do? First of all, you will draw a line segment. Okay. After that, you will mark an arrow in either direction. So now this line segment convert into the line. And then indicate the whole numbers on this line. Let us, this one is 0 and all the numbers should be equal distance pe hona chahiye, 1 and this is 2 and now this is 1 minus 1 and this one is minus 2. Now this line is converted into the number line. Okay. Now here is the rational number 7/4. So how can we represent this rational number on this line? So first of all, we can write it as into the mixed fraction. That is 4 1 ja 4 1 ja. Okay, so 1 you will write and 7 minus 4 means 3. So 3 is the remainder, you will write into the numerator and by 4. Okay, so this is the mixed fraction 1 into 7/4. So first of all, you will try to understand what is the steps. Number one, first of all, you will observe that numerator is smaller or greater from the denominator. सबसे पहले क्या आपको देखना है कि जो numerator है वो आपका denominator से छोटा है या बड़ा है। So in this case, denominator is greater than the numerator. Means 7 is greater than 2, 4. So it means first of all, you will convert into it in the mixed fraction. But if the numerator is less than to the denominator, so no need to convert into the mixed fraction. Now after converting to the mixed fraction, you will observe here what is the whole number. Whole number is 1. It means the given rational number lies between 1 and 2. Why? Because 1 is the whole number and next one is the rational number. It means this number is lies after that 1. 1 ke baad mein hoga. Kyun? क्योंकि 1 होल नंबर है और उसके बाद कुछ रेशनल नंबर भी है, तो इसका मतलब ये 1 के बाद होगा बट 2 से पहले होगा। तो ये भी हमें पता चल गया कि ये रेशनल नंबर यहां पे कहीं आएगा। अब कहां पे आएगा, ये दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप, यू विल ऑब्जर्व व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर का वैल्यू क्या है? सो डियर, डिनोमिनेटर इज 4 and now this 4 means you will divide this space in 4 equal parts. Kyun? Kyunki yahan pe denominator mein 4 likha hai. Agar yahan 5 hota, then we will divide in 5 equal parts. Agar yahan pe 6 hota, then we will divide in 6 equal parts. Agar yahan pe 2 hota, then we will divide in 2 equal parts. So here is 4, so we will divide this in 4 equal parts. So very easy. First of all, you divide in 2 parts. Now, this is 1 and 2. Again, this divide in 2 parts. This is and this is. So now you can observe that there are 4 parts. 1, 2, 3, 4. Okay, very nice. Now you will start from the side of 0. 0 ke side se aapko start karna hai. Kya start karna hai? To write the rational numbers, that is 1/4
स्टार्ट फ्रॉम वन, ऑलवेज ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम वन एंड डिनोमिनेटर विल बी सेम टू सेम. यहाँ पे फोर है तो फोर ही लिखना है. वन के बाद क्या नेक्स्ट क्या आता, टू, टू बाई फोर. आफ्टर दैट टू के बाद क्या आएगा, थ्री बाई फोर, और उसके बाद फोर बाई फोर. फोर बाई फोर तो वन ही होता है, सो नो नीड टू राइट हियर फोर बाई फोर. तो वन यहां पे आएगा तो वो नेक्स्ट आपका होल नंबर लिखा ही हुआ है. नाउ व्हाट इज अवर रिक्वायरमेंट, अवर रिक्वायरमेंट वन एंड थ्री बाई फोर. वन एंड थ्री बाई, तो वन तो मिल चुका था आपको, थ्री बाई फोर अब आपको और ऑब्जर्व करना. वेयर इज थ्री बाई फोर, वेयर इज थ्री बाई फोर, थ्री बाई फोर इन द पोजिशन, दिस इज द पोजिशन ऑफ थ्री बाई फोर. सो यू विल टेक योर स्केल एंड ड्रॉ ए हॉरिजेंटल लाइन सच दैट एंड मार्क हियर थ्री बाई फोर. ये हॉरिजेंटल लाइन आपके इसी पॉइंट से पास होनी चाहिए जो आपका थर्ड पॉइंट है यहाँ पे, है ना, थ्री बाई फोर वहां से ही पास करना है. ये एकदम से यहाँ पे होगा थ्री बाई फोर. ओके, सो दिस इज द थ्री बाई फोर. आफ्टर दैट यू विल राइट आइदर सेवन बाई फोर हियर और जस्ट टॉप, जहां मन करे वहां पे आप जो भी रेशनल नंबर था वो इंडिकेट कर दो. सो दिस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द रेशनल नंबर 7/4 ऑन द नंबर लाइन. सो दिस इज द रूल. ओके, नो प्रॉब्लम. नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड अनदर क्वेश्चन. लेट नेक्स्ट पार्ट इज सेकंड एंड सेकंड पार्ट इज -5/6. सो दिस इज द पार्ट नंबर सेकंड एंड दिस इज द रेशनल नंबर -5/6. तो हाउ कैन यू रिप्रेजेंट दिस रेशनल नंबर ऑन द नंबर लाइन. सो वेरी नीट, नो प्रॉब्लम. वी विल ड्रॉ अगेन न्यू लाइन. दूसरा रेशनल नंबर है तो वो दूसरा न्यू लाइन पे ही आपको रिप्रेजेंट, एक ही लाइन पे नहीं करना है. ठीक है, तो हमने भी मान लो ये न्यू लाइन ड्रॉ कर ली. आफ्टर दैट यू ऑब्जर्व, पहला स्टेप क्या है, numerator is greater than the denominator or not. So here 5 and here is the 6. Into the denominator is 6 and numerator is 5. Means numerator is less than to the denominator. So no need to convert into this mixed fraction. Okay. And second step, now observe what is the denominator. If the न्यूमरेटर इज लेस देन टू द डिनोमिनेटर, अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है, इट मींस योर रेशनल नंबर लाइज जस्ट आफ्टर द जीरो. जीरो के तुरंत बाद मिलेगा. कब मिलेगा ऐसा केस, जब आपका नंबर जीरो, न्यूमरेटर जब छोटा होगा, उस केस में आपका जो रेशनल नंबर होगा वो ठीक जीरो के बाद मिलेगा. अब किस जीरो के बाद, किस साइड में मिलेगा, अब आपको ये भी ऑब्जर्व करना है, लेफ्ट साइड और राइट साइड. सो यू विल ऑब्जर्व दिस साइन, साइन इज माइनस, इट मींस दिस 5/6 लाइज जस्ट आफ्टर द जीरो एंड द साइड ऑफ द नेगेटिव डायरेक्शन. ये माइनस साइन है, इसका मतलब ये नेगेटिव डायरेक्शन में होगा और जीरो के तुरंत बाद होगा. जीरो के तुरंत बाद होगा, ये पता कैसे चला, बिकॉज दिस 5 इज स्मॉलर देन द डिनोमिनेटर. 5 छोटा है इसलिए जीरो के तुरंत बाद आएगा, चाहे वो पॉजिटिव नंबर हो चाहे स्मॉलर. अगर पॉजिटिव होता तो इस जीरो के बाद होता, लेकिन जीरो के बाद होता और 1 के पहले होता. इसी तरह ये वाला नंबर भी जीरो के बाद तो होगा लेकिन -1 से पहले होगा. ओके, अब थर्ड स्टेप क्या है, now what is the value of denominator, the value of denominator is 6. It means you will divide this space in 6 equal parts. Kitne parts mein karna hai, 6. So chaliye divide it into the 6 equal parts. So dear, this is the part number 1, this is the part number 2, this is the part number 3, this is the part number 4, this is the part number 5, and you will observe here 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो टोटल यहाँ पे 6 पार्ट हो चुके हैं. एंड दीज पार्ट शुड बी जस्ट इक्वल, ये बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, कम ज्यादा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए. तो यहाँ पे आपका ये पार्ट हो गया और ये आपका नेक्स्ट. सो 1, 2, 3, 4, 5, 6. टोटल पार्ट्स आर 6.
वेरी नाइस. नाउ यू विल स्टार्ट टू राइट फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ जीरो. जीरो की तरफ से लिखना शुरू करेंगे क्या? वन. सो डियर हियर यू विल राइट, हियर इज द जीरो, हियर यू विल राइट माइनस वन बाई, और डिनोमिनेटर में वही लिखना है जो यहाँ पे गिवेन है सिक्स. वन के बाद क्या आएगा? माइनस टू बाई सिक्स, थ्री बाई सिक्स, माइनस फोर बाई सिक्स एंड माइनस फाइव बाई सिक्स. सो डियर नाउ नो नीड टू राइट सिक्स बाई सिक्स बिकॉज दिस सिक्स बाई सिक्स द होल नंबर, सो इट इज ऑलरेडी माइनस वन. सो वट इज अवर रिक्वायरमेंट? टू सर्च वेयर इज माइनस फाइव बाई सिक्स. सो माइनस फाइव बाई सिक्स दिस इज द पोजिशन. So you will take your scale and draw a horizontal line, vertical line, and just you write here minus 5 by 6, either yahan bhi likh sakte hain minus 5 by 6. So this is the representation of the new number, that is the negative number on the number line, that is माइनस फाइव बाई सिक्स. इस तरह से हम इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं. इन द सेम वे क्वेश्चन नंबर टू, रिप्रेजेंट माइनस टू बाई इलेवन, माइनस फाइव बाई इलेवन, माइनस नाइन बाई इलेवन ऑन द नंबर लाइन. तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली एक ही लाइन पे आपको इसे ड्रॉ कर लेना है. ये तीनों नंबर एक ही लाइन पे किए जाएंगे. क्यों? बिकॉज इन ऑल द नंबर्स डिनोमिनेटर्स आर सेम. तो डिनोमिनेटर सेम है इसलिए आपको दूसरी लाइन ड्रॉ नहीं करनी है, तीनों नंबर एक ही लाइन पे रिप्रेजेंट करना है. अब इसको भी देखेंगे तो कैसे करोगे. मान लीजिए मैं आपको इस क्वेश्चन को भी बताता हूं कि आपको ये कैसे करना है. सो ट्राई टू अंडरस्टैंड. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टेक द स्केल एंड ड्रॉ ए लाइन. सबसे पहले आपको क्या करना है, एक स्केल लेकर के लाइन को ड्रॉ कर लेना है. तो मान लीजिए मैंने भी स्केल लिया और स्केल से आपकी लाइन ड्रॉ कर ली. दिस इज ए स्केल एंड ड्रॉ ए लाइन. ओके एंड देन मार्क एरो. नाउ यू कैन ऑब्जर्व हियर योर नंबर इज क्वेश्चन नंबर टू and this is minus 2 by 11 and then minus 5 by 11, after that minus 9 by 11. So your denominator is 11. It means dear, you will divide the space in 11 equal parts. So what to do? You will take so much space between two numbers. आप क्या करोगे, जब नंबर पे रिप्रेजेंट करोगे तो बहुत ज्यादा स्पेस ले लोगे ताकि आपका रिप्रेजेंटेशन बहुत साफ सुथरा नीट एंड क्लीन हो. व्हाट टू डू? यू विल राइट हियर बिकॉज द नेगेटिव नंबर हियर, सो यू विल राइट जस्ट हियर जीरो. दिस इज जीरो. ओके एंड आफ्टर दैट लेट अस, दिस इज वन माइनस वन एंड दिस इज माइनस टू एंड यू विल राइट हियर दिस इज वन. ओके यहां पे आप इसे वन भी लिख सकते हो, प्लस वन. ओके सो सिंस न्यूमरेटर इज स्मॉलर देन द डिनोमिनेटर, इट मींस योर नंबर्स जस्ट लाइज बिटवीन जीरो एंड वन. क्योंकि न्यूमरेटर छोटा है तो पता चल गया कि जीरो के तुरंत बाद ये नंबर आपको मिलेगा. ठीक है, तो जीरो के बाद मिलेगा. अब आपको डायरेक्शन आइडेंटिफाई करना है. सिंस हियर इज माइनस साइन, इट मींस योर नंबर लाइज बिटवीन जीरो एंड माइनस वन, दैट इज द इन द डायरेक्शन ऑफ माइनस, नेगेटिव डायरेक्शन. ओके थर्ड स्टेप इज डिनोमिनेटर इज 11, सो यू डिवाइड दिस स्पेस इन 11 इक्वल पार्ट्स. कितने पार्ट्स करने हैं? 11 करना है. तो 11 पार्ट्स में से डिवाइड कर लीजिए. So let us, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. और आपके पूरा 11 पार्ट हो गए हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So there are 11 parts and start to write from the zero direction. माइनस वन अपॉन
11 because denominator is 11. So you will write here minus 1 upon 11, minus 2 upon 11, minus 3 upon 11. You will write alternate. Why? Agar aap alternate likhenge, then you will get sufficient space to write the numbers. So this is minus 3, 4 by 11 and minus 5 by 11. Then minus 6 by 11. And after that, minus 7 by 11. Minus 8 by 11, minus 9 by 11, and minus 10 by 11. After that, minus 11 by 11. So, no need to write this 11 by 11 because this is the whole number and here is already minus 1. So, now what is our aim? Our aim is to represent minus 2 by 11. So, where is minus 2 by 11? Search here. And draw a vertical line at that place. So this is the minus 2 by 11. So you draw a vertical line such as and mark here minus 2 by 11. After that, let us next number is minus 5 by 11. So once again, you will draw and search where is minus 5 by. This is the position of minus 5 by 11. So you will draw once again a vertical line and this is minus 5 by 11. After that, third one is minus 9. So, this is the position of 9 by 11. So, you will draw once again a vertical line on the place of 9 by 11. And here you can write that minus 9 by 11. So, this is the representation of all these three numbers on the number line. And this is the process. So, I think that you can represent any rational numbers on the number line using this process. Okay. So now next one is question number 3. So easy questions, question number 3. Write 5 rational numbers which are smaller than 2. So this is oral type question. Is smaller than 2. Rational numbers required. And this should be smaller than 2. Very nice. This is the question number 3. So, dear, you can write 2 means smaller than 2 means first one is 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. These numbers you will get on the number line and minus 5, minus 6 and so on. So, dear, you need only 5 rational numbers smaller than 2. So, these 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. These all are the रेशनल नंबर्स लेस देन टू और भी आप कोई भी लिख सकते हैं एनी वन यू कैन राइट आप यहां से आगे वाले भी नंबर लिख सकते हैं दे आर ऑल्सो स्मॉलर देन टू एंड स्टार्ट फ्रॉम वन वन से भी लिख सकते हैं सो दीज ऑल आर रेशनल नंबर्स बिकॉज दीज कैन बी रिटन एज जीरो बाई वन माइनस वन बाई वन माइनस टू बाई वन माइनस थ्री बाई वन माइनस नो नीड टू राइट वन यू कैन डायरेक्टली राइट 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3 and so on. So, all these are the rational numbers smaller than 2. So, very neat. Or bhi bahut sare, there are so infinite irrational numbers between 2 rational number. In dono ke beech mein hi aapko 5 rational number mil jayenge. Aap kya likhoge? 1, 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4, 1 by 5, 1 by 6, all so on. कितना भी लिखो या जनरली आप यही लिख दो यही आंसर हो गया तो कोई भी आंसर लिखे जा सकते हैं देयर आर इनफाइनाइट इरेशनल नंबर्स बिटवीन दीस टू ओके तो चलिए अब आपको क्वेश्चन नंबर 4 पे ले चलते हैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 4 नंबर क्वेश्चन इसे आपको सीख लेना इसे सीखने के बाद फिर आपको कुछ और सीखने के लिए नहीं बचेगा और ध्यान रहे यही चीज जो चीज अभी आप क्लास 8 में पढ़ रहे हो सेम थिंग्स यू विल लर्न इनटू द क्लास 9 एंड क्लास 10 आल्सो और ये क्लास 9th में भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है और क्लास 10th में भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स विच यू लर्न जस्ट नाउ इन द क्लास 8 तो क्या है दिस इज द क्वेश्चन नंबर 4 फाइंड 10 रेशनल नंबर्स बिटवीन माइनस 2 एंड तो आपको चाहिए क्वेश्चन नंबर 4 में 10 रेशनल नंबर ओके 10 रेशनल नंबर्स
एंड नंबर्स आर माइनस टू बाई फाइव एंड वन बाई टू. दीज टू आर रेशनल नंबर्स. ओके, सो हाउ कैन यू राइट टेन रेशनल नंबर्स बिटवीन दीज टू? इनके बीच में टेन बताना है, तो कोई भी हो, टेन क्या, ट्वेंटी, हंड्रेड, कुछ भी बता सकते हैं. फर्स्ट उसके लिए करना क्या है डियर, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल ऑब्जर्व द डिनोमिनेटर ऑफ बोथ रेशनल नंबर. हियर इज डिनोमिनेटर इज फाइव एंड हियर इज द डिनोमिनेटर इज टू. मीन्स डिनोमिनेटर ऑफ बोथ रेशनल नंबर्स आर नॉट सेम. फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल मेक द सेम डिनोमिनेटर्स, आइदर यू टेक द एलसीएम और डायरेक्ट बाई द मल्टीप्लीकेशन मैथड. तो कैसे करना है, चलिए आप लिखोगे हेयर माइनस टू वाई फाइव इक्वल टू, आप देखो यहां डिनोमिनेटर में कितना टू लिखा है, एलसीएम नहीं लेना चाह रहे हो तो यहां पे देख लो डिनोमिनेटर, सेकेंड रेशनल नंबर में डिनोमिनेटर में क्या लिखा है, टू. सो यू विल मल्टीप्लाई हेयर बाई टू, दैट इज माइनस फाइव, माइनस टू बाई फाइव इन टू. You will multiply numerator and denominator both by second rational numbers denominator. That is two. दोनों जगह पे टू से मल्टीप्लाई कर दोगे. So what you will get the result? It is minus two two जा four. That is minus four and five two जा ten. This is minus four by ten. And second one is second rational number is 1 by 2. 1 by 2 you will write same to same. And this is written as 1 by 2. Here you will multiply. Yahan dekhiye first rational number ke denominator mein kya likh. You will multiply here by 5. That is 5 into 5. Numerator mein bhi 5 se multiply karna hai aur denominator mein bhi karna hai. So 5 1 ja 5 and 5 2 ja 10. After that, you can observe that denominators are same. ठीक है? Therefore, you can write 10 rational numbers between these two. अब आप देखो यहां पे 10 rational numbers आपको लिखना है. Okay? So dear, what to do in this case? अगर आप यहां 10 search करोगे तो 5 से पहले क्या आएगा? 4, positive 4, फिर 3, फिर 2, फिर 1, फिर 0, और इसके बाद में फिर minus 1, minus 2, minus 3, और फोर आपको लेना नहीं है, फाइव भी लेना नहीं है, तो ये टोटल टेन तो नहीं हो पाएंगे, कुछ कम रह जाएंगे. तो क्या करते हैं यहां पे, यहां हम किसी भी एक नंबर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं दोनों में, चाहे हम यहां पे टेन से मल्टीप्लाई करें दोनों में, चाहे फाइव से मल्टीप्लाई करें दोनों में, चाहे टू से मल्टीप्लाई करें, किसी भी एक नंबर से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमें जितने भी रेशनल नंबर चाहिए उतने मिल जाएंगे. अभी यहां पे आपको 10 नहीं मिल रहे हैं, ठीक है? तो क्या करेंगे, नाउ 10 रेशनल नंबर बिटवीन, अब आपका जो क्वेश्चन था वो बदल के हो गया माइनस फोर बाई टेन एंड फाइव बाई टेन. ये माइनस टू बाई फाइव एंड वन बाई टू की जगह ये बन के तैयार हो गया. अभी भी क्वेश्चन वही है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फोर टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन. क्वेश्चन तो वही है लेकिन आपने डिनोमिनेटर सेम कर लिया. ओके, नाउ यू विल मल्टीप्लाई इन एनी वन, किसी एक में ही कर सकते हैं या दो में भी करिए. तो देखो यहां पे क्या हो जाएगा, इट इज माइनस फोर, आप क्या करना चाह रहे, टू से ही कर लो सिंपली टू, और यहां पे 10 इंटू टू एंड दिस इज 5 इंटू टू, यहां भी 2 से ही करना है 10 इंटू टू. सो डियर इट विल बी माइनस 8 बाई 20 एंड दिस इज 5 टू जा 10 बाई 20. नाउ यू कैन राइट सो मेनी रेशनल नंबर्स बिटवीन दीज टू, इनके बीच में अब आपको बहुत सारे रेशनल मिल जाएंगे, 10 तो नहीं मिलेंगे, ज्यादा मिल जाएंगे. तो चलिए देयर फोर रेशनल नंबर्स दीजा, कहां से स्टार्ट करो, यहां से ही कर लो. 10 से पहले क्या आएगा, 9 बाई 20. डिनोमिनेटर लिखना कंपलसरी है बिकॉज दिस इज रेशनल नंबर. 9 से पहले क्या आएगा, 8 बाई 10.
है ना, सिक्स के बाद क्या आएगा, फाइव फोर थ्री टू वन जीरो और माइनस भी लिख सकते हो माइनस टू बाई टेन, यहाँ पे आप लिख सकते हो एट लिखा है ना माइनस सेवन बाई ट्वेंटी, लो जितने आपको चाहिए वो सारे मिल गए, है ना, टेन ही चाहिए थे लेकिन ये तो बहुत सारे हो गए, ठीक है। सो दिस इज द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाइन में भी ये क्वेश्चन क्लास नाइन में भी पूछा जाता है, क्लास टेंथ में भी पूछा जाता है। तो करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू मेक द डिनोमिनेटर सेम, आफ्टर दैट यू विल मल्टीप्लाई हियर बाय टू फाइव टेन, जो मन करे दोनों में एक ही नंबर से मल्टीप्लाई करना है, इस चीज को ध्यान रखना है। फाइव से करो तो यहां भी फाइव से करो, टेन से करो तो यहां भी टेन से करो, ट्वेंटी से करो, हंड्रेड से, किसी से भी कर सकते हो, एंड यू कैन राइट द आंसर। तो इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इन द सेम वे यू कैन डू द क्वेश्चन नंबर फाइव, दैट फाइंड द फाइव रेशनल नंबर्स बिटवीन, यहां भी ठीक इसी तरह से करना है, ठीक है। इसके बाद नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स, राइट फाइव रेशनल नंबर्स ग्रेटर देन माइनस टू। तो देखो ग्रेटर देन माइनस टू बोला है, तो माइनस टू से बड़े बताने हैं ना, माइनस टू से ग्रेटर। तो नंबर लाइन जब आप बनाते हो, दिस इज द नंबर लाइन, तो यहाँ पे आपका है माइनस टू, इधर है माइनस थ्री, इधर है माइनस वन, इधर है जीरो, इधर वन, नाउ टू एंड सो ऑन। सो दीज ऑल नंबर्स आर ग्रेटर देन माइनस टू इन द राइट हैंड साइड। तो आपका आंसर क्या हो सकता है, माइनस वन जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट अप टू इनफिनिट, जो मन करे वो आप लिख सकते हो। एंड हियर क्वेश्चन सेज दैट राइट ओनली फाइव रेशनल नंबर्स, फाइव ही बताने हैं, तो यहाँ तो बहुत सारे मिल रहे हैं, so you can write so much rational numbers between these two. And then after that question number 7 is also same questions just like that, this question. Question number 7 is says that find 10 rational numbers between 3 by 5 and 3 by 4. तो यहाँ पे इसकी जगह पे 3 by 5 दिया हुआ है, 3 by 5 and this is 3 by 4. Okay, so what to do? First of all, you will make the denominator same. सबसे पहले denominator same बना लो. क्या करना है यहाँ, फोर से मल्टीप्लाई कर दो और सेकेंड में फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या हो जाएगा ये थ्री बाई फाइव, दिस इज थ्री रहेगा. नाउ सेकेंड वन इज थ्री बाई फोर, तो ये थ्री बाई फोर है आपका, यर यू विल मल्टीप्लाई, यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या लिखा फाइव, तो फाइव से करना है, तो यहाँ फाइव पहले से ही है, तो थ्री फाइव इज फिफ्टीन एंड ट्वेंटी. नाउ यू कैन सी दैट डिनोमिनेटर्स आर सेम, बट क्वेश्चन सेज दैट फाइंड टेन रेशनल नंबर. और टेन तो आपको नहीं मिलेंगे, ट्वेल्व के बाद क्या आएगा, थर्टीन और फोर्टीन दो ही मिलेंगे. सो हियर यू विल मल्टीप्लाई बाई फाइव, फाइव से कर लो या टेन से कर लो, सबसे आसान टेन से रहता है, तो यहां टेन से मल्टीप्लाई कर लो. तो अब आपके पास क्या नंबर क्या आ गया है, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी, 12 by 20 and this is 15 by 20. तो यहां पे आप क्या करोगे, 10 से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है ना. तो ये हो गया 12 by 20 into किससे करोगे, 10 से करोगे ना, 10 से कर लो, 5 से भी कर सकते थे, तो यहां पे भी 10, इधर आपका 15 by है ना, तो 15 by 20. तो ये आपका क्वेश्चन था और यहां आप 10 से करना है, याद रखना सेम ही नंबर से हर जगह करना है. तो ये क्या हो जाएगा, 12 10 जा 120 और 20 10 जा 200 और यहां पे क्या हो जाएगा 150 और ये भी कितना हो जाएगा 2. सो देयर आर सो मच रेशनल नंबर्स बिटवीन टू, 120 के बाद में क्या आएगा, 121 बाई 200, डिनोमिनेटर इज कंपल्सरी, ये याद रखना, ठीक है. इसके बाद 122 बाई 200 एंड सो ऑन, आप जितने चाहो यहाँ पे लिख सकते हो, डॉट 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 कर दिया और लास्ट में यहाँ पे आप देखो कितना है, 150 है, तो आप 149 तक कोई भी नंबर लिख सकते हो. सो दीज आर रेशनल नंबर्स बिटवीन टू. ये कौन सा क्वेश्चन था, दिस इज द क्वेश्चन नंबर 7. ये क्वेश्चन नंबर 7 का सोल्यूशन था. तो इस तरह से आप इसको भी कंप्लीट कर लोगे. तो इतने ही इस क्वेश्चन, इतने ही इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन थे, ऑल क्वेश्चंस कंप्लीटेड, नो अदर क्वेश्चंस हियर. तो आपको समझ में आ गया होगा कि इस एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस हैं वो कैसे किए जाने हैं
और उनके प्रोसेस क्या है, क्या तरीके हैं। सो दिस इज द एक्सरसाइज 1.2।